बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मौसम की तब्दीली से बच्चों में नज़ला ज़ुकाम का ख़तरा बढ़ जाता है। अगर बच्चों में नज़ला ज़ुकाम का मसला है तो उन्हें कुछ ऐसी ग़िज़ाएँ दें जिससे ना सिर्फ इस मसले से निजात मिलेगी बल्कि आपके बच्चों का मुदाफ़ती निज़ाम भी बेहतर होगा। आइए जानते हैं कि वो कौन सी ऐसी ग़िज़ाएँ हैं। चावलों का पानी बच्चों को खांसी ज़ुकाम में देना बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद समझा जाता है। सर्दियों में चावलों का पानी न सिर्फ बच्चों बल्कि बुज़ुर्ग अफराद के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद है। इसके इस्तेमाल से बच्चों की क़ुव्वत मदाफ़ियत में इजाफ़ा होता है और साथ ही बच्चों के जिस्म में इन्फेक्शन से लड़ने की सलाहियत बढ़ जाती है। सर्दियों में बच्चों को मूंग की दाल की खिचड़ी खिलाना बहुत फ़ायदेमंद है। इससे बच्चों की क़ुव्वत मदाफ़ियत में इजाफ़ा होता है। मूंग की दाल में बहुत से ग़िज़ाई अज्जा पाए जाते हैं जिनका इस्तेमाल बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। साथ ही खाने में भी ये बहुत ज़्यादा लजीज है। नज़ला ज़ुकाम की सूरत में बच्चों को जौ का पानी पिलाना बहुत फ़ायदेमंद है। इसमें ऐसे ग़िज़ाई अज्जा पाए जाते हैं जिसकी वजह से आपका जिस्म सेहतमंद रहता है और बीमारियों से बचाता है। बच्चों को जौ का पानी पिलाना नज़ला ज़ुकाम, बुखार, खांसी के मसाइल में बहुत मुफीद और कारआमद समझा जाता है। 6 माह से ज़्यादा उम्र के बच्चों को जौ का पानी ज़रूर पिलाना चाहिए। सब्जियों का सूप बच्चों में सर्दी के मसले को दूर करने का काम करता है। बच्चों को टमाटर, पालक, गाजर वगैरह से बना सूप पिलाया जाए। इसमें कुछ गरम मसाले जैसे काली मिर्चें और दालचीनी भी डाल सकते हैं। ये बच्चों में नज़ला ज़ुकाम को दूर रखने के साथ साथ आपके जिस्म को गर्म रखने का भी काम करेगा। बच्चों को नज़ला ज़ुकाम, बुखार, खांसी के मसाइल में बादाम का दूध बहुत फ़ायदेमंद समझा जाता है। इसकी वजह से बच्चों को मुनासिब ग़िज़ाइयत मिलती है और जिस्म की क़ुव्वत मुदाफ़ियत भी बढ़ जाती है।